भी टीटी वाले धरनार्थी थे, उनका इलीगल धरना प्रदर्शन था। वो लोग यहाँ पर कुछ देर रुक करके प्रदर्शन किए और स्वच्छता यहाँ से डिस्पर्स कर गए। किसी प्रकार का विधि व्यवस्था का समस्या नहीं हुआ। क्या बल भी प्रयोग करना पड़ा? बल का प्रयोग भी किसी स्तर पर नहीं हुआ। इस तरह से कोई बल का प्रयोग नहीं हुआ। अभ्यर्थियों को खदेड़ दिया गया। बल का प्रयोग हुआ। अभ्यर्थियों को खदेड़ दिया गया। स्वच्छता चलेगा।